सो गया था। किसके साथ? अकेले। मेरे साथ क्यों नहीं सोता? तो सोने नहीं देती नींद है। ज्यादा प्यारी है। हाँ। तो जा नींद से ही बात कर। हाँ। पागल है क्या? तेरे लिए वो गलती कर ऐसा दी। मत बोल। क्यों नहीं बोलूं? शायद मैं ही बुरी हूँ। बेबी, क्या है? मैं भी पागल हूँ। किसके लिए? नींद के लिए। फिर वही बात। सो जा हमेशा के लिए।